भारत और इंग्लैंड के बीच T20 वर्ल्ड कप का दूसरा सेमीफाइनल मैच खेला जाना है। इस मैच के लिए रिजर्व डे नहीं रखा गया है। बारिश की खलल पड़ी तो मैच को पूरा कराए जाने के लिए 250 मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। अगर बारिश की वजह से मैच का नतीजा नहीं निकल पाया तो टीम इंडिया टेबल टॉप करने की वजह से फाइनल में पहुंच जाएगी। आईसीसी ने भारतीय दर्शकों को ध्यान में रखते हुए टीम के सारे मैच भारत के समय अनुसार रात के 8 बजे रखे। पहला सेमीफाइनल मैच भारतीय समय अनुसार सुबह 6 बजे खेला गया, जो दर्शकों के लिए फिट नहीं हुआ। भारत और इंग्लैंड के बीच सेमीफाइनल में अगर रिजर्व डे रखा जाता तो मैच 28 जून को खींच जाता, तो अगले दिन यानी 29 जून को वर्ल्ड कप का फाइनल खेला जाना है। फाइनल में भारत या इंग्लैंड जो भी टीम पहुंचे उसे आराम करने का वक्त नहीं मिल पाता है। इसी वजह से दूसरे सेमीफाइनल के लिए रिजर्व डे नहीं रखा गया।